ये आदमी अपनी बेटी की शादी में लड़के वालों को 2 लाख रुपए दहेज में देता है, लेकिन शादी के एक दिन बाद लड़के वालों के यह से फोन आता है और वो कहते हैं कि 2 लाख रुपए बहुत कम है, हमें और दहेज चाहिए। अगर आप नहीं ले सकते तो हम आपकी बेटी से तलाक ले लेंगे। जिसके बाद ये आदमी उनसे बोलता है कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं और जो पैसे थे वो मैंने आपको पहले ही दे दिए। जिसके बाद लड़के वाले बोलते हैं कि ठीक है, अगर आप नहीं दे सकते तो हमें एक चमकने वाला चेस बनाकर दो, अगर आपने बना सिया तो हम आपसे दहेज नहीं लेंगे। जिसके बाद ये लड़का चेस बनाने में लग जाता है, लेकिन क्या ये उसे देना? फिर ये लड़का तो चमकने वाले चेस को बना देता है।